दोस्तों ये है अमेजिंग इलेक्ट्रिक क्लॉथ ड्रायर। ये गैजेट आपका बरसात के टाइम में बहुत ही हेल्पफुल होगा। देखिए बरसात के टाइम में आपके जो भीगे हुए कपड़े रहते हैं वो जल्दी सूखते नहीं हैं, तो सिंपली आप उस गैजेट को खोल के आपके जो भीगे हुए कपड़े हैं सिंपली इसके अंदर भर दीजिए और मशीन को ऑन कर दीजिए। तो जो आपके भीगे हुए कपड़े हैं वो आधा घंटा के अंदर पूरा एकदम सूख के पूरा कड़कड़ा जाएंगे। तो ये गैजेट आपके लिए इस बरसात के टाइम में बहुत ही हेल्पफुल है, तो इसको आप लोग खरीद सकते हैं। और ऐसे इसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।